गुड मॉर्निंग दोस्तों। सुबह सुबह देख सकते हैं पपीता खा गया, हमको तो नहीं मिला, चिड़िया खा गया। खाने दीजिए, क्या करेंगे, वो लोग भी भूखा है, कुछ खाने को नहीं मिल रहा। ये बहुत ही अच्छा मीठा वाला पपीता है, इसीलिए चिड़िया खा जा रहा। लेकिन ये मेरा मिर्चा देखिए, कितना पक्का मिर्चा था, सब खा गया है। ये मिर्चा भी ये लोग को झाल नहीं लगता है, ये जंगली मिर्चा है। ये देख सकते हैं, ये देखिए कैसे खाए हैं, ऐसे ऐसे करके खाया जा रहा है। वैसे छोटा छोटा मिर्चा है, जंगली मिर्चा है, ये लोग फ्रूट समझ के खा रहा। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू।